अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, वेलकम टू माय न्यू वीडियो। तो थंबनेल देख के जैसे कि आपको पता चल गया होगा कि आज हम क्या करने वाले हैं। जी हाँ, तो आज हम वाटर हीटर को फिटिंग करने वाले हैं और हम वाटर हीटर को अनबॉक्सिंग कर रहे हैं, जैसा कि आप देख सकते हैं। और आगे वीडियो में आप बने रहिए, देखिए हम इसको कैसे अनबॉक्सिंग करते हैं, कैसे कैसे इसको फिटिंग करते हैं। और